हेलो हाय सांग मैंने जय जगन्नाथ नमस्कार सांग मैंने देखंतु भक्तराम भोई यूट्यूब चैनल सांग मैंने देखंतु आज आपण मानकु मो बिल विषय मु देखेबा चाहूली आपण मानकु आज मु निजे क्लियर देखेबा चाहूँगी सांग मैंने देखंतु मो बिल साइड हुड़ारे केते गछ लागी साइड साइड रे अनेक प्रकार गछ लागिकी माने आवर्जना होता मझे आसिक मु काटी देती आ सांग मैंने देखंतु नजारा ए टाइप रे अच्छी ए हूँ मो बिल आउ एमती एमती लगिकी अच्छी ये हूँ निके ढीप जगह ये पानी रहे ना आउ एठी जिते पानी पड़े भी पानी कमी जाए ये चाष ठीक हुए ना यहाँ हूँ ढीप जगहटा ये धान पाई सक्सेस नुह सांग मैंने देखंतु आउ मो धान चाष होती बर्तमान कंडीशन ठीक अच्छी आउ आग को मो भाईर अच्छी एमती लगी लगिकी देखो मो गछ केमी पूरिकी अच्छी आप निश्चय देखिकी जापे आउ ये नजारा सब रोचे देसी गाँवली स्टाइल आउ सांग मैंने देखंतु ये वीडियो देखिला परे आपण निश्चय जानी पारुथिबे कि केते जमी थिबो को टाइप रो जमी थिबो देखंतु सांग मैंने एठी जो गछ उठी जीवो से गछ बंची जीवो ए सबु टाइप रे गछ ए सब लागी से मरिबा चांस नहीं जो गोटे वर्ष बंची गला आउ नेक्स्ट मरिबार चांस नहीं सांग मैंने देखंतु एमिति बिलरे बण बुदा होगी सब एमिति रहूची माने अनेक प्रकार घास होउची आ सांग मैंने एठू मोर देखंतु सीमाटा एठू रहा पर सीधा मोर जाइए आग को मिनिमम भी 4 एकर पाखापाखि आग को लगी जो बिलर साइट कंडीशन जोटा जना पड़ुची